पति पतोपति पतोपति इसकी माँ का जियान का अब्बा? पतोपति। जियान है आप? जियान नहीं, जियान का अब्बा है ये। साला इसको देख के ऐसा लग रहा है जैसे नाश्ते में 2-3 मार्क हेनरी उबाल के खा जाता होगा ये। पतोपति। नहीं मतलब एक तरफ ये मार्क हेनरी जैसा विशालकाय मनुष्य और दूसरी तरफ मुंह में रखे तंबाकू जितनी इसकी हीरोइन। साला कैसे मेल जमेगा इनका? ऐसा कैसे हो सकता है? कल नहीं किसे ने देखी। तुम लोगों ने वो मोटू पतलू का डॉक्टर झटका तो देखा ही होगा, उसी का